हाय फैमिली, परसों दुर्गा पूजा शुरू है और प्याज ख़त्म करना है। तो चलिए प्याज काट कर लेते हैं लंबा लंबा। उसमें बेसन डाल देते हैं, नमक हल्दी, ये थोड़ा सा पानी डाल करके। और ब्रेड बचा हुआ था मेरे पास, तो उसको हम ऐसे काट दिए हैं और इसमें थोड़ा सा पानी लगा कर ये लगा दिए हैं इसमें, और कम तेल में तावे पे बना लिए हैं। चाय के साथ बहुत ही अच्छा स्नैक होता है। बनाइए फ्रेंड्स और दोस्तों में शेयर कीजिए। बाय।